छत से आवाज आ रहा है। देखते ही लगता है छत के ऊपर कोई भूत वगैरह है। छत से बहुत जोर से आवाज आ रहा है। आपको ले चलते हैं छत पे, धीरे धीरे से छत पे चलते हैं। शोर शराबा नहीं करना है, बहुत तेज आवाज आ रहा है छत से। हेलो तो गाइस, वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पे। चलो ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ छत से कितनी जोर से आवाज आ रही है। तो गाइस दरवाजा लॉक है। तो गाइस जाओ या ना जाओ समझ में नहीं आ रहा। छत पे तो आ गया हूँ, देखता हूँ अब क्या हो सकता है। छत पे आवाज़ उस साइड से आ रहा है। देखो गाइस, बहुत ही खतरनाक आवाज़ आ रहा है, समझ में नहीं आता क्या। अकेले आया हूँ, वीडियो में बने रहना।